ये है वीवो का नया डिवाइस जो अभी लॉन्च हुआ है। यह डिवाइस 4 GB रैम और 128 GB ROM के साथ आता है, जिसमें 3000 तस्वीरें आ जाती है। इसमें मीडियाटेक डिमेंसिटी 6020 प्रोसेसर है, जो 2.2 GHz पर काम करता है और आपको शक्तिशाली प्रदर्शन और कोई हैंग नहीं करने देता है। पिछला कैमरा 50 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल के साथ है, जो आपको जीवंत तस्वीरें देता है। अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो यह 8 मेगापिक्सल का है और आपको स्पष्ट और तेज रंगों के साथ आकर्षक सेल्फी देता है। डिस्प्ले 6.58 इंच की फुल HD प्लस LCD है, जो बड़ी स्क्रीन और बेहतरीन वीडियो देखने का अनुभव प्रदान करती है। और बैटरी 5000 mAh है, जो 2 दिन तक चार्जिंग को दे सकती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करो।